दुआ करिए अल्लाह ताला जी जल्दी सही कर दो। विमल कितना हाथ हटाए? क्या कर रहे हो? ये हाइट चेक कर ले। अबे हाइट नहीं, वेट। वेट चेक कर। क्या हुआ? क्या हो गया? तबीयत खराब है? जाओ वहाँ पे चक्कर लगा कर आ। हाँ देख कर आओ आमिर चाचू कहाँ हैं। सामने तो नहीं है आमिर चाचू? ओहो लाओ मैं ये सही करो। बहनों पीछे करो। कितनी बारिश हो गई। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज व्लॉग बनाना बहुत मुश्किल हो रहा है। जिमल की तबीयत सही नहीं है, उसको बहुत शदीद बुखार है, नज़ला है, खांसी है। कल से उसको मुसलसल दवाई दिलवा रहे हैं तो फिर भी कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा। लेकिन आज उसको आगा खान लेकर गए थे तो उन्होंने ट्रीटमेंट लिख के दिया, कोर्स लिख के दिया। तो कुछ वीडियोस उसकी बनाई हैं उसका दिल लगाने के लिए, लेकिन घर में किसी का भी दिल यूँ नहीं लग रहा है क्योंकि वो बिल्कुल चुप हो गई, खामोश हो गई। वैसे वो बोलती रहती है मुसलसल, बहुत अच्छी प्यारी बातें करती हैं, सबका दिल लगा रहता है। फिर ट्यूशन भी गए और ट्यूशन के बच्चों के साथ भी वो बैठी तो वो
वो चार्मिंग नहीं थी उसमें जो डेली होती है। इस वजह से हम सब बिल्कुल अपसेट हो गए। कल जिमल की सिस्टर ज़ायना का, छोटी मेरी प्यारी शहज़ादी का घर पे सब लोगों ने आना है, मेहमानों ने, उसकी तैयारियां चल रही थी। और ये सारी तैयारी को जो एंजॉय करता वो जिमल ही करती, तो वो भी नहीं कर पाई। दूसरा ये कि अब वो बलून्स वगैरह जो लगाने थे, थोड़ा बहुत सजाना था, सेलिब्रेट करना था, वो कुछ भी नहीं हो पाया। लेकिन कोशिश करके फजर के बाद से थोड़ा लगेंगे ताकि सुबह जब जिमल सोकर उठे तो उसको घर थोड़ा सजा हुआ मिले। तो ये सब कुछ मैं जिमल के लिए ही करता हूँ ताकि वो थोड़ा खुश रहे और हंसी मजाक हो और वो थोड़ा एंजॉय करे अपने कज़न्स के साथ। कल उसके बहुत सारे कज़न्स आएंगे। कल का व्लॉग बहुत स्पेशल होना था। कोशिश करके ट्राई करेंगे कि कल के व्लॉग में वो अच्छी तरह उसको दवाई असर करें। इंशाल्लाह आप भी दुआ करें वो ठीक हो जाए। तो फिर अगर उसकी तबीयत बेहतर हुई तो सबसे ज़्यादा तो उसने ही शोर शराबा करना है बहुत पूरी तरह। अच्छा, एक बात ये भी थी कि बहुत सारे लोग मुझे ये कह रहे थे कि इसको नज़र लग जाती है। मेरी जो कज़न्स हैं और जो फुप्पो हैं, चचा हैं, बाहर होते हैं पाकिस्तान से, वो सारे मुझे मैसेजेस कर रहे थे। मैं जब इसका व्लॉग बनाना शुरू करने लगा था तब ही सब ने मुझे ये बात कह दी थी कि ये मसला है, इसको नज़र लग जाएगी और तुम ये नहीं बनाओ। और मैंने शुरू की 1-2 पिक्चर्स अपलोड की थी, कुछ वीडियोस और कुछ शॉर्ट्स अपलोड किए थे, तो इसमें ही बड़ा प्रॉब्लम हो गया था। अब हमारे यहाँ तो हकीका एक ही तरह का होता है, वो जो सुन्नत तरीका है छठे दिन सबको बुलाकर और वो तकरीब कर लेना। लेकिन मैंने एक तकरीब इंशाल्लाह कराची में रखी है जिसमें जिमल का भी और ये मेरी छोटी बेटी ज़ायना, इन दोनों का एक पार्टी कराची में किसी अच्छे प्लेस पे करेंगे जहाँ पर इंशाल्लाह बहुत अच्छा सा सेलिब्रेशन होगा। अभी तो फ़िलहाल आप सब दुआ करें कि जिमल की तबीयत सही हो जाए। उसकी तबीयत मज़ेदार नहीं है। मैं वीडियोस अपलोड करूँगा तो आप लोग हैरान रह जाएंगे। हैरान होने की वजह यह है कि जब भी उसकी तबीयत ख़राब होती है वो कुछ कहती नहीं है, बिल्कुल चुप हो जाती है, ना तंग करती, ना रोती है, ना ज़्यादा शोर करना, कुछ नहीं करना, चुप होके बैठ जाती है और इशारों से बात करती है। अभी नेबुलाइज में करा रहा था मैं उसकी, आपको वीडियो दिखाऊंगा तो मैं खुद हैरान हूँ। इस वजह से ज़्यादा दिल दुखता है। ये सारी चीज़ें आसानी से करा लेती हैं। ये इंजेक्शन भी लगवा लेती हैं खुद ही, यानी कि बग़ैर रोए, खड़े खड़े। और अभी हालांकि ये 2.5 साल की थी ना, जब 2 साल की, तब से इंजेक्शन लगवा लेती थी, डरती नहीं थी। अभी भी ये कल परसों 2 दिन से रेगुलर इंजेक्शन लग रहे हैं, ये लगवा के आई है। तो आप सब दुआ करें यार जल्दी से जल्दी ये सही हो जाए, क्योंकि बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता किसी काम में भी, कहीं पर भी दिल नहीं लगता बिल्कुल भी। ज़रा सा भी जिमल को कुछ तबीयत ख़राब हो या वो बोलना बंद कर दे या चुप हो जाए, बिल्कुल मज़ा नहीं आता। और मुसलसल वीडियो बनाने का था तो वो भी नहीं हो पा रहा, लेकिन इसके पुराने कुछ क्लिप्स हैं, उसके शॉर्ट्स हैं, इंशाल्लाह वो अपलोड कर दूँगा। तो अभी तो ये आज वाला व्लॉग उसकी तबीयत का बना है, तो वो भी उसको खुश करने के लिए बना रहा था वीडियो, तो एक तरह का व्लॉग।